क्या तुमने कभी सोचा है कि छींक मारते हुए हमारी आंखें बंद क्यों हो जाती हैं? मतलब चाहे तुम इसको जितना चाहे उतना कंट्रोल कर लो पर ये बंद हो ही जाएंगी। पर कैसे? हमारी आंखों में होती हैं सैकड़ों ब्लड वेसल जिसमें ब्लड लगातार फ्लो करता रहता है, जिससे हमारी आंखें काम करती हैं। और जब 160 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से छींक आएगी तो इतना प्रेशर हमारी आंख की ब्लड वेसल्स नहीं झेल पाएंगी और ये फट जाएंगी। और इसलिए हमारा दिमाग पहले ही आंखों को सिग्नल दे देता है, जिससे वो अलर्ट हो जाती हैं और जैसी छींक आती है वो ऑटोमेटिकली ही बंद हो जाती हैं।